एक शराबी सड़क पर जा रहा था। अचानक फिसलकर वह कीचड़ में गिर गया। उसी वक्त बिजली चमकी तो शराबी बोला, हे प्रभु, एक तो पहले कीचड़ में गिरा दिया और अब फोटो भी खींच रहे हैं। कार से टकराकर कबूतर बेहोश हो गया। एक आदमी उसे उठाकर घर ले गया और पिंजरे में डाल दिया। कबूतर को होश आया और बोला, अरे बाप रे, जेल हो गई, वो कार वाला मर गया क्या? डॉक्टर कहता है कि सुबह जल्दी उठने से उम्र बढ़ती है, मुर्गा जल्दी उठता है और शाम तक शहीद हो जाता है। गलतफहमी से बचो और आराम से उठो दोस्तों। आप